नमस्कार दोस्तों, टेक फाइव चैनल में और आज मैं लेके आया एक और नया अनबॉक्सिंग वीडियो। तो शुरू करने से पहले जो भी लोग हमारे चैनल में नए आए हैं सब्सक्राइब कीजिए और अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए वीडियो और नहीं पसंद आए तो डिसलाइक कीजिए, पर वीडियो पूरा देखना। तो आज का हमारा प्रोडक्ट है बोट का DUS USB 330 यूनिवर्सल 2-in-1 USB केबल। माइक्रो USB भी है, टाइप C भी है, 2-in-1 है। ओके, तो इसका 480 Mbps का ट्रांसफ़र रेट आ रहा है, 4.9 फीट का है, 1.5 मीटर्स का है, उतना लंबा ही है इसका। ओके, तो इसका पीछे वाले इसका डिटेल्स थोड़ा देख लेते हैं। तो इसमें एल्यूमिनियम एलॉय का शेल हाउसिंग दिया है। नॉर्मली हमारा जो भी वायर्स को ऊपर पूरा प्लास्टिक दिया होता है, इसमें एल्यूमिनियम दिया है। ओके, 10,000 प्लस बेंच लाइफ स्पैन एनहांस फ्रेम प्रोटेक्शन। ओके, जो हमारा प्लास्टिक का उसके नीचे है ना, वो आप 10,000 बार उसको मोड़ सकते हो, उसके बाद ये वो टूटेगा। ओके, उसके बाद ये स्ट्रेस रेजिस्टेंट है और टैंगल फ्री भी है। स्ट्रेस रेजिस्टेंट क्या होता है कि इसका वायर जितने भी आप खींचेंगे जल्दी टूटेगा नहीं, और टैंगल फ्री क्या होता है कि हम कहीं पे रख देते या कहीं पे पॉकेट में डाल देते तो ये पूरा ऐसा टैंगल हो जाता है, मीन्स क्या बोलते हैं, वायर ऐसा सबके अंदर आ जाता है। या जो हमारे ईयरफोन्स के साथ होता है ना, ऐसा बोल सकते हैं। ओके, तो ये इसके साथ नहीं होता। ओके, अभी हम इसको खोल के बाहर निकाल के बाकी सब देखते हैं। इसका कवरिंग तो काफ़ी अच्छा है और ज़्यादा कुछ भी नहीं है, सिर्फ ये केबल है और एक वारंटी कार्ड। ओके, वारंटी कार्ड तो बोट का एक ही नंबर में रजिस्टर करना पड़ता है। वो तो क्या बोलेंगे मुझे भी पता नहीं चल रहा, मेरा एक 2-3 प्रोडक्ट्स है बोट का ही, वो सब एक ही नंबर से रजिस्टर करना पड़ता है। ओके, ये है ऊपर वाला नंबर। ओके, उसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं है और सिर्फ एक मिस कॉल करना पड़ता है, आपका वैन रजिस्टर हो जाता है, आपका जो नंबर है। ओके, और वॉइस के बारे में बोलना है तो काफ़ी प्रीमियम फील लग रहा है। ओके, कलर्स भी अच्छा है और टाइप C माइक्रो USB, हाँ अच्छा माइक्रो USB इसके अंदर है। ओके, तो वो सब देखने से पहले हम वायर का लंबाई देखते हैं। ओके, बहुत बढ़िया है उसका ब्रेड। ओके, वायर के ऊपर वो कपड़े जैसा एक नायलॉन का दिया है ना ब्रेड, वो काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है। और USB के ऊपर कुछ बोट का लिखा नहीं है, मीन्स वायर के ऊपर बाकी सब वायर्स के ऊपर कुछ एम्बलम या कुछ दे देते हैं, पर इसके ऊपर कुछ लिखा नहीं और बहुत मजबूत है। जैसे मैं खींच रहा हूँ उतना बढ़िया है, उससे भी बढ़िया है। ओके, ओके, बोट का सिंबल दिया है दोनों वो टिप्स के नीचे। ओके, सिल्वर मैट कलर का फिनिश है। ओके, सिल्वर या ग्रे ऐसा बोल सकते हैं। ओके, दोनों बोट के नीचे एक सिंबल भी है और बोट का लिखा हुआ है। ओके, और इसको दोनों जॉइन करने के लिए एक साइड में एक प्लास्टिक का पट्टा जैसे दिया है, इसलिए जल्दी घूम नहीं जाएगा और जल्दी टूट भी नहीं जाएगा, क्योंकि वो प्लास्टिक थोड़ा हार्ड प्लास्टिक है, इसलिए जल्दी टूटेगा नहीं। ओके, तो काफ़ी बढ़िया शाइनिंग डिज़ाइन है। ओके, तो टाइप C में भी टाइप C नया ही टाइप C है, 3.1 वाला टाइप का। अभी इसको अंदर डाल देते हैं, तो देख के डालना पड़ता है, क्योंकि अगर टाइप C नीचे होगा तो जल्दी से डाल सकते थे, पर अभी माइक्रो USB नीचे है, इसलिए उसको देख के डालना पड़ता है। थोड़ा मुश्किल है, अभी पहले बार डाल रहा हूँ इसलिए। एक मिनट, इसको पहले टाइम यूज़ कर रहा है ना, इसलिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है। ओके, तो अभी 2-3 बार मैं ट्राई करके अभी कर चुका हूँ, इसलिए अभी जल्दी से जा रहा है अंदर। ओके, तो जब भी आप नया कुछ भी लेते तो थोड़ा हार्ड हो जाता है, क्योंकि वो यूज़ नहीं किया है ना, इसलिए। ओके, तो इस वायर के बारे में बोलना है तो काफ़ी बढ़िया है। और वीडियो के बीच में मैं कट करके इसका USB ट्रांसफ़र भी करके देखा था। 5 या 6 मिनट के अंदर 2-3 GB का फाइल्स ट्रांसफ़र कर सकते हैं हम फ़ोन से डेस्कटॉप तक या डेस्कटॉप से फ़ोन में। ओके, वो पूरा आपका लैपटॉप या PC के ऊपर डिपेंडेंट है। ओके, और आपका फ़ोन का भी ऊपर भी। ओके, तो इस वायर के बारे में बोलने तो काफ़ी बढ़िया वायर है, मैं तो ज़रूर रिकमेंड करूँगा। ओके, बाकी सब वायर से ये काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी है। पैसा थोड़ा 350 या ऐसा कुछ लगा था मुझे। ओके, तो इस वीडियो को सबको पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए टेक फाइव चैनल को।